अभी जैसे रनिंग गाड़ी है, रनिंग गाड़ी में बहुत से बिगनर लोग को ये पता नहीं चलता है कि ये इंडिकेशन क्यों दे रहा है। तो इसका प्रमुख 3 कारण होता है, जैसे कि आपका सीट बेल्ट नहीं लगा है, या फिर आप रनिंग गाड़ी में हैंड ब्रेक लगे लगे अगर चला रहे हो, या चारों गेट में से कोई भी गेट खुला है रनिंग गाड़ी में ना, तो ऐसे इंडिकेशन बजेगा। तो ये अभी जो इंडिकेशन बज रहा है ये मैं सीट बेल्ट नहीं लगाया हूँ इसलिए। जैसे इंडिकेशन ये देखो, अभी मैं सीट बेल्ट लगाऊंगा ये इंडिकेशन बंद हो जाएगा। ये जैसे मैं सीट बेल्ट लगाया ये इंडिकेशन बंद हो गया। तो ऐसे रनिंग गाड़ी में अगर इंडिकेशन नहीं आ रहा है मतलब सब चीज़ आपका सेफ है। और अगर आ रहा है तो तीनों चीज़ को एक बार चेक करो, है ना।